गाइस व्हाट्स अप, कैसे हो आप लोग। नए वीडियो में आप लोगों को स्वागत है। और आज की वीडियो में मेरे पास है वेरी वेरी ब्यूटीफुल रियलिस्टिक गन्स एंड इक्विपमेंट्स। सो रियलिस्टिक मैं कह रहा हूँ। सो मेरे हाथ में देखो एक रियलिस्टिक ग्रेनेड है, एक ब्यूटीफुल नेट है ये, और ये मेटल से बनी हुई बहुत ही रियलिस्टिक है। वाओ। नेक्स्ट मेरे पास है एक स्मॉल रियलिस्टिक रिवॉल्वर। वाओ, ब्यूटीफुल रियलिस्टिक रिवॉल्वर है ये। देखो गाइस, असल में ये एक लाइटर है। हो ब्यूटीफुल। एंड देन मेरे पास है एक और रिवॉल्वर, ये पुलिस रिवॉल्वर है। वाओ देखो गाइस, और इसका ये लोडर है, ऐसे लोड करके फिर करते हैं शूट। वाओ, इसका बैरल, इसका ये ट्रिगर बहुत ही खूबसूरत है। वाओ ऑसम। एंड देन मैं दिखाने जा रहा हूँ एक ब्यूटीफुल फायर ट्रक। वाओ ऑसम फायर इंजन ट्रक, वेरी ब्यूटीफुल। एंड देन मेरे पास है एक वॉकी टॉकी, एक ब्यूटीफुल वॉकी टॉकी है ये। देखो स्पाइडरमैन का फोटो भी है इसमें, ब्यूटीफुल। एंड इधर है एक नाइफ, एक ब्यूटीफुल नाइफ, लेकिन ये प्लास्टिक है, प्लास्टिक नाइफ। एंड हियर इज अ हैंडकफ। देखो गाइस, स्पेस वर्ड हैंडकफ है ये। वाह, रोबोटिक handcuff, beautiful. And then I have this awesome gun. Musical 3D light gun. And here is a shotgun. देखो, made in China shotgun. Wow. ब्यूटीफुल मेड इन चाइना शॉटगन। एंड एक इधर देखो एक स्पाइडरमैन, ब्यूटीफुल मेटालिक स्पाइडरमैन की रिंग। एंड फाइनली मेरे पास है एक डर्ट बुलेट असॉल्ट राइफल, एक M14 असॉल्ट राइफल है ये। तो गाइस देखो, मेरे पास है एक डर्ट बुलेट, मैं इसको इधर ऐसे डाल के मैं करूँगा अब शूट। वाह, पावर देखा गाइस, इसका बहुत ही पावरफुल है ये। सो गाइस चलो फिर से एक बार शूट करते हैं। लेट्स डू इट गाइस। ओह ऑसम। सो गाइस दैट्स ऑल फॉर टुडे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना गाइस। बाय बाय।